गुड मॉर्निंग। दो पल की जिंदगी के दो नियम, निखरो फूलों की तरह और बिखरो खुशबू की तरह। किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहार है, किसी को प्रेम देना सबसे बड़ा उपहार है, और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है, और किसी का प्रेम पाना सबसे बड़ा सम्मान है। गुड मॉर्निंग। आपका दिन शुभ हो, आपका दिन शुभ हो।